हेलो दोस्तों, आज मेरे पास आया है सैमसंग का मोबाइल और उसका है A04E है। इसका है सॉकेट ख़राब है, जो इस तरह से है, जो कुछ टूट गया है अंदर से। तो इसको हम करने जा रहे हैं चेंज। ये इसको हम स्टैंड में फिक्स कर देंगे कुछ इस तरह से। स्टैंड में फिक्स करने के बाद में हल्का सा हम पेस्ट लगा देंगे। पेस्ट ये यूज़ करता हूँ मैं रियल लाइफ का। नॉर्मल पेस्ट लगा देंगे, ज़्यादा नहीं। ज़्यादा लगा देंगे माइक पर चला जाने से माइक की प्रॉब्लम आ सकती है। इसे हम हॉट गन से गर्म करते हैं और थोड़ी देर तक इसको ऐसे रखेंगे, 2-3 मिनट तक। एकदम गर्म होने के बाद में हम इधर से निकाल देंगे इसको। पूरा सोल्डर पिघलने देंगे। सोल्डर पूरा पिघलेगा तो हल्का सा हमें चेक करना है। आसपास के कंपोनेंट पर ध्यान रखना है, ऐसे नहीं उकड़ जाए। हॉटगन को चारों तरफ घुमाते रहना है। और निकल गया है। इसको निकाल दिया है। अब थोड़ा सा इसकी पेस्ट लगा के इसको करेंगे हम क्लीन। इसको जंपर वायर पर थोड़ा सा लगा देंगे पेस्ट लगा के इसे हल्के हाथ से क्लीन कर देंगे। इसको क्लीन करने के बाद में हम लेंगे नया टाइप सी सॉकेट। इसको हल्के हाथ से पेस्ट लगा देंगे। पेस्ट लगा के इसकी पिन को बना देंगे। इसके बाद में हम इसे इस तरह से फिट कर देंगे। फिट करने के बाद में थोड़ा सा लगा देंगे हल्का पेस्ट। हल्का पेस्ट लगाने के बाद में सोल्डर कर देंगे कुछ इस तरह से। क्या रोड ज्ञान लो तारे घूमे ले रोड ज्ञान लियो घूमे ले रोड देखते हैं
इसको अच्छी तरह से सोल्ड कर देंगे। बढ़िया से सोल्ड होने के बाद में थोड़ा सा ये पेस्ट लगा देंगे। सभी पिनों को सोल्ड कर देंगे।